दोस्तों, चिथरुआ शादी करके मोटरसाइकिल से अपनी बीबी को घर ले जा रहा था। तभी रास्ते में दो लड़कियां उनके ऊपर काला रंग फेंक देती हैं और चिथरुआ आगे कुछ देख नहीं पाता है और जाकर एक अंडा ले जा रहे आदमी के दोनों पैरों के बीच घुसा देता है और वह गिर जाता है और पूरा अंडा भी फूट जाता है। तभी चिथरुआ रुकता नहीं है और अंडे वाले के पैर पर मोटरसाइकिल चढ़ा देता है और वह चिल्लाने लगता है और वह उठकर उसका पीछा करने लगता है। रास्ते में एक गड्ढा पड़ जाता है और मोटरसाइकिल उसमें फंस जाता है। चिथरुआइन गिर जाती है और वो लोग मोटरसाइकिल को वहीं पर छोड़कर वहां से भागने लगते हैं। जा बेटा, तेरी हर इच्छा पूरी होगी, बस तू वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में राधे राधे लिख देना।